नमस्कार दर्शक बंधु आसतु जानिबा आज सकाळर पाणीपाग अपडेट। आसंता 3 दिन जाए असह्य तातीरू निस्तार नाही, सुहुळरू वर्षा संभावना। ब्रेक मनसूनर प्रभाव एबे राज्य उपरे, असह्य ताती सांगकु कलबल करुछि गरम गुरुगुली। आसंता 3 दिन जाए असह्य तातीरू निस्तार नाही, विभिन्न स्थान रे हिट वेव स्थिति उपजी पारे। आसंता 24 घंटा बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खर्दा, नयागढ़, गंजाम, गजपति जिले में अधिक गुलुगुली अनुभूत हेबो। एथिसह उष्म आर्द्रता स्थिति अनुभूत हेबो। एने ए समस्त जिला पाई येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे आसंता 7 दिन जाए राज्य में वर्षा हेबो बोली पाणीपाग केन्द्र कहिछि। हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा सह केवल केतेक स्थान रे झटका पवन मध्य अनुभूत हेबो। एने आसंता 24 घंटा राज्य समस्त जिला पाई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। गोटे दुईटी स्थान रे हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा सह झटका पवन घंटा प्रति 30 रु 40 किलोमीटर रहिबो। रविवार गंजाम, गजपति, रायगढ़, कोरापुट, मालकानगिरी जिले में मध्यम धरणर वर्षा होइपारे बोली पाणीपाग केन्द्र कहिछि। सेपटे पाणीपाग विशेषज्ञ कहिछन्ति 9 रु पवन दिग बदलिबो, पागरे परिवर्तन आसिबो। 10 तारिख रे उपकूल समेत उत्तर ओडिशा रे वर्षा हेबो। 11 रु तापमात्रा कमिबो। 12 रु तापमात्रा प्राय कमी जाई पारे। 13 रु सारा ओडिशा रे तापमात्रा कमी जिवो। 32 रु 33 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा मध्य रहिबो। मॉडल अनुसार 11 रु 13 जाए दक्षिण ओडिशा रे अधिक वर्षा होई पारे। उत्तर ओडिशा रे 15 तारिख तातीरू वर्षा बढ़िबो। 16-17 बेलकु एक घूर्णिबलय सृष्टि हेबो, लघुचापर रूप मध्य नेबो। प्रभाव रे उपकूल ओडिशा रे वर्षार परिमाण अधिक हेबो। परिवर्तन वेस्ट बेंगलुरु झारखंड नहीं दक्षिण ओडिशा रे एक ट्रप लाइन थिबारु एहा प्रभाव रे अपराह्न वर्षा होई पारे एवं रविवार ही केवल खरार प्रकोप रहिबो। धीरे धीरे 10 रु पाग बदलिबो।